यूट्यूब चैनल संदीप EM 1 2 3 में आपका स्वागत है। आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो चलो आज हम बात करते हैं बच्चों और बड़ों के खांसी के सिरप के बारे में। हमारे पास स्टॉक बहुत है। तो फ्रेंड, ये अस्थाकाइंड एलएस है। ये मैनकाइंड कंपनी द्वारा बनाई गई है। ये 108 रुपये की है। ये शुगर फ्री है। ये अगर पेशेंट में शुगर है तो उसमें खांसी आ रही है, खांसी नहीं जा रही है, तो ये शुगर में भी दे सकते हैं। ये छोटा सिरप है अस्थाकाइंड एलएस का। और फ्रेंड, ये कोडी स्टार है। कोडी स्टार DX है। ये मैनकाइंड कंपनी द्वारा बनाई गई है। डेक्सामेथासोन हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरोफेनामाइन है। ये डॉक्टर के प्रेस्क्रिप्शन के बगैर नहीं दी जाती है। ये मैकबेरी जूनियर है। ये भी कोडी स्टार DX है। ये कोडी स्टार बड़ी है। ये खांसी में बहुत अच्छा रिस्पॉन्स करती है दोस्तों। ये फ्रेंड एस्कोरिल एलएस है। इसमें अगर सांस फूल रही हो तो उसमें काम करता है और 141 रुपये की है। 100 ml की आती है। और फ्रेंड, ये टेक्सिलेक्स है। ये अबॉट कंपनी द्वारा बनाई गई है। पीडियाट्रिक बच्चों के लिए बहुत अच्छी खांसी की सिरप है। ये अबॉट कंपनी द्वारा बनाई गई है। सूखी खांसी हो, बलगम हो, कोई तरह खांसी हो, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स करती है। और फ्रेंड, ये अस्थाकाइंड, ये MRP 80 रुपये है। ये लाइफ मैनकाइंड द्वारा बनाई गई है। खांसी की बहुत अच्छी सिरप है। ये मैकबेरी जूनियर है। जब बलगम आ रहा हो, सर्दी हो, सांस फूल रही हो, बच्चों में जैसे जकड़न हो, सरद सरद हो रहा हो, तो उसमें दिया जाएगा। 60 ml की है। ये T98 जूनियर है। DS है। पैरासीटामॉल पीडियाट्रिक सिरप है। बहुत है हमारे पास स्टॉक। उसके बाद आ जाइए, ये कोरेक्स सिरप है। कोरेक्स DX 170 रुपये MRP है। फाइजर कंपनी द्वारा बनाई गई। छोटी बड़ी है। ये छोटी है हमारे पास। ये और फ्रेंड, ये पीडियाट्रिक सिरप है। मैकबेरी PD है। सूखी खांसी, बड़ी खांसी, इसको एल्कोहल फ्री है। उसके बाद ये आ जाइए टोसेक्स। ये डॉक्टर के प्रेस्क्रिप्शन के बगैर नहीं मिलती। ये कोडिन की मात्रा है इसमें। इसकी MRP 271 रुपये है। ये नो ब्लॉक है। इसमें पैरासीटामॉल और खांसी की सिरप मिलाई हुई है। ये अस्थाकाइंड DX मैनकाइंड कंपनी द्वारा बनाया गया। और फ्रेंड, इसके बाद मैकबेरी DX है। ये 108 MRP है। ये भी शुगर फ्री है। मैकलियाड कंपनी द्वारा बनाया गया। ये मैकबेरी XT है। खांसी के लिए बहुत अच्छी रिस्पॉन्स करती है। शुगर फ्री है। इसकी MRP 119 रुपये है। यह 100 ml की आती है। इसके बाद जीडेक्स ड्राई खांसी के लिए बहुत अच्छा रिस्पॉन्स करती है। इसकी MRP 171 रुपये, बहुत महंगी है। इसके बाद ये बोरोजीडेक्स है। बेड कफ रिलीफ करता है। जो बलगम जमा हो उसको निकालने में मदद करती है। इसकी MRP 189 रुपये है। और फ्रेंड, ये ग्लाइकोडिन है। ग्लाइकोडिन बहुत अच्छी खांसी की सिरप है। बहुत पुरानी सिरप है। ये एलेम्बिक कंपनी द्वारा बनाई गई। 100 ml की है। फ्रेंड, ये
अमरोडिल यस है, अम्ब्रोडिल यस, अम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड एंड साल्बुटामॉल। ये सांस खांसी दोनों में रिस्पॉन्स करती है और बहुत सस्ती है, बहुत अच्छा वर्क। अब इसका शायद रेट बढ़ गया, 89 रुपये हो गया, पहले 30-35 की मिलती थी। पैराक्सिन एंटीबायोटिक आ गई हमारे पास। मेनकाइंड 4 है, पैरासीटामॉल, मैफनिक एसिड है। इतनी खांसी की सिरप है हमारे पास दोस्तों। मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।